हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ हरमन एंड आपने ट्यून इन किया है ऑल अबाउट रॉयल एनफील्ड में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ये वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आप मेरी वीडियोस को प्रेफरेंस पे देखना चाहते हैं तो प्लीज़ जो नीचे बेल आइकन है आप उसको भी दबा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता ही है कि मैं आपके लिए रोज़ रॉयल एनफील्ड के साथ रिलेटेड कोई ना कोई वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो आज भी एक वीडियो लेकर आया हूँ जिस वीडियो का टॉपिक है इंजन ऑयल्स। बहुत सारे क्वेश्चन मेरे पास आते हैं, इंजन ऑयल कौन सा यूज़ करें, इंजन ऑयल का काम क्या होता है, या सिंथेटिक क्या है, मिनरल ऑयल क्या है, सेमी सिंथेटिक क्या है, या जो उसके ऊपर रेटिंग लिखी रहती है उसका मतलब क्या है। बहुत सारी वीडियोस पड़ी हैं फ्रेंड्स यूट्यूब के ऊपर, और कईयों की वीडियो देखकर तो मैं हैरान ही रह गया कि कुछ लोग तो रेटिंग का मतलब ही कुछ और बता रहे हैं। गुस्सा भी आता है और हंसी भी आती है कि ये क्या कर रहे हैं लोग। अगर इनको नहीं पता है तो लोगों को गुमराह क्यों कर रहे हैं। तो मैं आज कोशिश करूँगा कि आपको इन सब सवालों का सही से जवाब दे सकूँ और उनको जस्टिफाई कर सकूँ। तो सबसे पहले तो हम आते हैं कि इंजन ऑयल क्या है। जैसे कि हम जानते ही हैं, जो इंजन है वो हमारी गाड़ी का हार्ट होता है, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी जो है वो चलती है। और जो इंजन ऑयल है वो हार्ट में चलने वाला ब्लड है। जैसे कि एक आदमी ब्लड के बिना नहीं चल सकता, वैसे ही एक इंजन जो है वो इंजन ऑयल के बिना नहीं चल सकता। इंजन ऑयल कह सकते हैं, मोबिल ऑयल कह सकते हैं, मोटर ऑयल कह सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे वो कह सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ आपसे कि इसकी रेटिंग क्या है और जो उसके ऊपर लिखा होता है। या अगर मैं बात करूँ रॉयल एनफील्ड के बारे में तो 15W 30 या 20W 40 वो क्या है चीज़ और वो किसने डिसाइड की है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि ऑटोमोबाइल में जो रेवोल्यूशन आया है वो दो कंट्रीज़ की वजह से आया है। पहली थी जो हम जानते ही हैं, जेम्स वाट जो थे वो अमेरिका से थे। तो अमेरिका कुछ स्टैंडर्ड्स डिसाइड करती है। और दूसरी कंट्री है जापान। जो जापान है, जापान ने भी काफ़ी रेवोल्यूशन लाए हैं इस ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में। तो जो दूसरे स्टैंडर्ड्स हैं वो जापान जो है वो डिसाइड करती है। तो अगर मैं आपसे बात करूँ, यहाँ मेरे पास कुछ इंजन ऑयल्स पड़े हैं जो मैं रॉयल एनफील्ड में यूज़ करता हूँ। सबसे पहले तो यही है। मैं आपको बता दूँ कि मैं किसी भी ब्रांड का यहाँ पे कुछ भी उनकी इंडोर्समेंट नहीं कर रहा हूँ, या उनकी तरफ से मुझे कुछ पैसे नहीं मिले हैं कि आप हमारे ब्रांड को इंडोर्स कीजिए। मेरे पास 3 या 4 इंजन ऑयल अवेलेबल है, मैं आपको सभी दिखाऊँगा। सबसे पहले तो मेरे पास यही है, मोटुल का 5100। अब इसके ऊपर कुछ रेटिंग लिखी रहती है, आप देख सकते हैं इस वीडियो में। इसके ऊपर सबसे पहले तो लिखा हुआ है कि 40 का मतलब क्या है। 40 का मतलब है 4 स्ट्रोक के लिए यूज़ में आने वाली चीज़ है। अब उसके आगे 5100 लिखा है। 5100 इनका मॉडल नंबर हो सकता है, प्रोडक्ट नंबर हो सकता है, अपने हिसाब से इन्होंने लिखा हुआ है जो भी इनको सूट करता है। और उसके आगे एक लिखा हुआ है 15W50। अब ये सबसे ज़्यादा बड़ी कन्फ्यूज़न है। कुछ लोग तो मैंने देखे हैं जो कह रहे हैं कि 15 जो है वो लोएस्ट टेम्परेचर है जिसमें ये काम कर सकता है, और 50 डिग्री है जो मैक्सिमम टेम्परेचर है जिसमें काम कर रहा है। अरे भाई, पागल हो गए हो क्या आप लोग। ये अगर चलो मैं आपसे अगर बात करता हूँ राजस्थान के बारे में, राजस्थान में टेम्परेचर 50 से अबव भी चले जाता है, तो वहाँ भी ये काम नहीं करेगा क्या। अगर मैं लेह लद्दाख के बारे में आपसे बात करूं तो वहाँ पे -0 से नीचे चले जाता है टेम्परेचर, तो वहाँ पे ये भी काम नहीं करेगा क्या। इसका मतलब तो ये हो गया कि अगर आप राजस्थान से लेकर लेह तक एक ट्रिप कर रहे हैं तो आपको 3-4 ग्रेड्स के ऑयल चाहिए, नहीं तो आपका रॉयल एनफील्ड का इंजन जो है वो फेल हो जाएगा। और हंसी वाली बात यह है, लोगों को इतना बेवकूफ़ बना रहे हैं, तो मुझे लगा कि ये एक वीडियो स्पेशल इसके ऊपर ही बनानी चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो ग्रेड आप देख रहे हैं 15W50, ये इंजन के हिसाब से डिसाइड होता है, ना कि क्लाइमेट कंडीशंस के हिसाब से। इंजन के हिसाब से इसलिए ये होता है क्योंकि इंजन की अपनी कुछ टॉलरेंसेस होती हैं, अपनी कुछ उसकी क्लियरेंसेस होती हैं, जिसमें से इंजन इन ऑयल को रन करना होता है पूरे थ्रू आउट द इंजन से। तो कंपनी उस क्लियरेंस को अपने माइंड में रख के इस कोडिंग को है जो वो जनरेट करती है और कहती है कि इस कोडिंग की या इस ग्रेड का ऑयल ही आप यूज़ करें। अब इसका मतलब क्या है, मैं आपको वो बताने से पहले आपको बता दूं कि ये एक मल्टी ग्रेड ऑयल है।
मल्टीग्रेड ऑयल का मतलब है ये अपनी प्रॉपर्टीज़ जो है वो क्लाइमेट के हिसाब से चेंज कर लेता है, टेम्परेचर के हिसाब से चेंज कर लेता है। आज से अगर 40 साल पहले की मैं आपके साथ बात करूं तो 40 साल पहले ऐसे होता था कि समर्स में जो हम इंजन ऑयल यूज़ करते थे वो कुछ और होता था, और अगर विंटर्स आ जाती थी तो हमें वो इंजन ऑयल निकाल के कुछ और इंजन ऑयल यूज़ करना पड़ता था। तो तभी आज तो नहीं, 1990s की अगर मैं बात करूँ, 1990s में मल्टीग्रेड ऑयल जो था वो लॉन्च किया गया अमेरिका और जापानीज़ इंडस्ट्रीज़ में। तो हमारी सहूलियत के लिए यही है कि हम इसको यूज़ कर सकें। इंडियन क्लाइमेटिक कंडीशंस के हिसाब से मल्टीग्रेड ऑयल जो है वो रॉयल एनफील्ड में ये यूज़ किया जाता है। कहीं किसी हद तक क्लाइमेट जो है वो इफ़ेक्ट करता है इसकी परफॉर्मेंस को। ऐसा नहीं है कि अगर क्लाइमेट आपका 15 डिग्री से नीचे जा रहा है तो आप जो ये इंजन है ये यूज़ नहीं कर सकते हैं। अब मैं आता हूँ इसकी बात पे। 15W50 का मतलब क्या है? 15W50 का मतलब है, पहले तो बीच में जो W है इसका मतलब है विंटर। 15W मतलब कि 15 विंटर्स में हमें एक ऑयल चाहिए। ये 15 और 50 क्या है? ये विस्कोसिटी की वैल्यू है, इसकी विस्कोसिटी की वैल्यू। अब विंटर्स में हमें एक तेल चाहिए जो कि पतला हो और थ्रू आउट इंजन घूम जाए। अब अगर हम 15 विस्कोसिटी वाला इंजन ऑयल जो है विंटर्स में यूज़ कर रहे हैं, तो अगर समर्स में वही हम 15 विस्कोसिटी वाला यूज़ करेंगे तो वो बहुत पतला हो जाएगा। इसीलिए इसमें पॉलीमर्स ऐड किए जाते हैं जो कि जैसे ही टेम्परेचर जो है वो राइज होता है तो अपनी विस्कोसिटी जो है वो 50 तक ले जाता है। तो 15W50 का मतलब ये है कि इसका जो विस्कोसिटी है वो 15 से लेकर 50 तक काम में आती है। वो इंजन के हिसाब से ही डिसाइड होती है, और जो ग्रेड है वो भी इंजन के हिसाब से ही डिसाइड होता है। तो 15W50 का मतलब मैं सोचता हूँ कि आपको पता लग गया होगा। 15 इसकी वैल्यू तब रहेगी जब बहुत ज़्यादा ठंड का मौसम है और आपको एक पतला इंजन ऑयल चाहिए ताकि वो जाम ना हो आपका जो इंजन है। और 50 का इसका मतलब है जब बहुत ज़्यादा गर्मी का मौसम है। 100 डिग्रीज की अगर मैं आपके साथ बात करूँ, हमारे इंजन का जो टेम्परेचर है वो 100 डिग्रीज पे भी चले जाता है। तो उसका मतलब है कि 50 विस्कोसिटी तक ये काम करेगा और आपके इंजन को बचाए रखेगा। तो मेरी तो अभी तक इसी बात पे हंसी छूटी जा रही है कि 15 और 50 का लोग ये मतलब निकाल रहे हैं कि 15 डिग्री और 50 डिग्री का जो है वो मतलब है। तो खैर छोड़िए उस बात को। अब हम आगे बढ़ते हैं। MA2 का मतलब क्या है? देखिए फ्रेंड्स, जापानीज़ एसोसिएशन है जिसका नाम है जेसो हम बोलते हैं। जापानीज़ ऑटोमोबाइल स्टैंडर्डाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन उसका बोलते हैं, जो स्टैंडर्ड्स सेट करती है। और उन्होंने कुछ अपने स्टैंडर्ड्स निकाले थे। MA हो गया, MB हो गया, अब ये MA2 है। MA जो आया था वो तब आया था जब वो वाले मोटरसाइकिल इंट्रोड्यूस हुए थे जिसमें क्लच, गियर बॉक्स और इंजन जो था वो एक ही ऑयल यूज़ करता था। तो वो 96 में हुआ था। उसके बाद कुछ ऐसे मोटरसाइकिल आ गए, जैसे पुराने अगर मैं रॉयल एनफील्ड की बात करूं, जिसमें क्लच में अलग तेल पड़ता था, गियर ऑयल में अलग तेल पड़ता था और इंजन ऑयल में अलग पड़ता था। वो MB ग्रेड था। तो MA2 का मतलब ये है कि आप इसे उन मोटरसाइकिल्स में यूज़ कर सकते हैं जिसमें कि ये थ्रू आउट यूज़ हो रहा है, मतलब गियर बॉक्स आपके क्लच में और आपके इंजन में। तो प्लस इसमें और क्या एडवांसमेंट उन्होंने की है, ये उन इंजन्स में भी यूज़ किया जा सकता है जिसमें कि कैटालिटिक कन्वर्टर लगे होते हैं, जैसे कि हम अपने रॉयल एनफील्ड की बात करें तो ये उन बाइक्स के लिए है जिसमें कि क्लच जो है वेट है, उसी में गियर ऑयल में, उसी में ये गियर बॉक्स में भी यही जा रहा है, इंजन को भी यही लुब्रिकेट कर रहा है। तो इसलिए हम इसको गाड़ियों में यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि गाड़ियों में क्लच जो है वो ज़्यादातर ड्राई क्लच यूज़ होता है और उसमें गियर ऑयल भी अलग ही पड़ता है। सिर्फ इंजन ऑयल के मकसद से ही इंजन ऑयल जो है वो डाला जाता है गाड़ियों में। अब MA2 का मतलब आपको पता लग गया। टेक्नो सिंथेसिस इनका एक अपना वर्ड जो इन्होंने इजाद किया है, मैं कह सकता हूँ कि इन्होंने खुद फाउंड किया है। वैसे तो ये सेमी सिंथेटिक ऑयल है, इन्होंने इसीलिए इसको टेक्नोसिंथेसिस बोला हुआ है। तो ये थी बात हो गई फ्रेंड्स कुछ इसके एब्रीवेशंस की, जो मैं आपके डाउट्स क्लियर करना चाहता था जो मिथ्स मार्केट में चल रहे हैं उसके रिगार्डिंग। तो अब मैं बात करता हूँ आपसे कि आपको इंजन ऑयल कौन सा डलवाना चाहिए। 3 इंजन ऑयल मार्केट में अवेलेबल हैं। मिनरल ऑयल हो गया,
सिंथेटिक हो गया, सेमी सिंथेटिक हो गया। अब मिनरल ऑयल क्या है और सिंथेटिक ऑयल क्या है? मिनरल ऑयल और सिंथेटिक ऑयल में सिर्फ यही फ़र्क है कि मिनरल ऑयल जो है वो कम रिफाइन रहता है और सिंथेटिक ऑयल जो है वो ज़्यादा रिफाइन कर दिया जाता है, जिससे कि उसकी फ्लोएबिलिटी बढ़ जाती है सेम ग्रेड में भी। और अगर मैं बात करूँ सेमी सिंथेटिक ऑयल्स की, तो वो दोनों का ब्लेंड होता है। उसमें कुछ प्रोपोर्शन जो है वो मिनरल ऑयल की रहती है और कुछ प्रोपोर्शन जो है वो सिंथेटिक ऑयल की रहती है। अब ये जो मैंने आपको दिखाया था वो था सेमी सिंथेटिक। मेरे पास रॉयल एनफील्ड का जो रिकमेंडेड है वो भी पड़ा हुआ है, लिक्विड गन 15W50 का जो है क्या हम बोलते हैं उसको, रॉयल एनफील्ड लिक्विड इंजन या लिक्विड गन जो भी इसको बोलते हैं। तो अगर मैं आपको बताऊं कि ये कौन मैन्युफैक्चर करता है, बहुत लोगों को ये लगता है कि रॉयल एनफील्ड खुद ही से मैन्युफैक्चर करता है, मगर ऐसा नहीं है। आप इसके पीछे देख सकते हैं, इसके पीछे क्लियरली लिखा हुआ है कि मेड इन इंडिया, मैन्युफैक्चर्ड बाय हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। HP ने इसको बनाया है। अगर आप चाहते हैं कि आप जो रॉयल एनफील्ड रिकमेंडेड है वही डलवाना चाहते हैं अपने रॉयल एनफील्ड के इंजन में, तो आप किसी भी HP पेट्रोल पंप पे जाके उनको बोल सकते हैं कि मुझे 15W50 का एक इंजन ऑयल दे दीजिए, इतने लीटर 2.5 लीटर जो पड़ता है उसमें, तो वो आपको प्रोवाइड कर देंगे और आपको शायद थोड़े कम पैसे में वो प्रोवाइड कर देंगे। तो ये तो बात होगी 15W50 की। अब मेरे पास कुछ कैस्ट्रोल के भी पड़े हैं। कैस्ट्रोल का है 20W50 करके, ये आता है, मिनरल ऑयल ही है वैसे, GTX बोलते हैं इसको। तो इंडियन मार्केट में बहुत चलता है। ये पेट्रोल कार्स के लिए है। उसके ऊपर कार बनी हुई है, जैसे कि मैंने बताया था कि जैसो माँ जो है वो बाइक्स के लिए है। इसके ऊपर भी हाँ क्लियरली मेंशन है कि इंजन ऑयल फॉर पेट्रोल कार्स। तो मतलब कि ये सिर्फ पेट्रोल कार्स में है और इंजन ऑयल के मकसद से ही चलेगा कि ये कोई भी आपकी गियर ऑयल या क्लच को एंटरटेन नहीं करेगा इनके मुताबिक। तो इसके अलावा मेरे पास एक मैक का भी है जो भारत पेट्रोलियम का है। मैंने ये भी यूज़ किया हुआ है अपनी कुछ कार्स में, कह सकता हूँ, जब मैं टॉप अप के लिए यूज़ करता हूँ। तो ये भी है 20W40। तो मतलब 20W40 हो गया कि ये गाढ़ा रहता है जो हायर टेम्परेचर्स पे। इसका मतलब है कि 15 जो है वो थिन हो गया और 20 जो है वो थिक हो गया। तो मतलब अगर मैं बात करूँ आपसे लोअर टेम्परेचर पे, तो ये उतना गाढ़ा नहीं रहता है 40। मतलब इसकी मैक्सिमम विस्कोसिटी जो है वो 40 तक जाती है, उससे ज़्यादा नहीं जाती। तो ये बात होगी ग्रेड्स की। ये मिनरल ऑयल है। कैस्ट्रोल का जो मैंने आपको दिखाया था वो भी मिनरल ऑयल है। जो रॉयल एनफील्ड रिकमेंडेड मैंने आपको दिखाया था लिक्विड गन, ये भी मिनरल ऑयल है। अब कौन सा डलवाएं? अगर आप यूज़ कर रहे हैं मिनरल ऑयल, तो मेरी आपको यही सलाह है कि आप अगर कुछ एडवांसमेंट चाहते हैं अपने इंजन ऑयल में, तो आप पहले स्टेप अप कीजिए सेमी सिंथेटिक के लिए। अगर फिर भी आप उसकी परफॉर्मेंस से खुश नहीं हैं तो आप सिंथेटिक के लिए जा सकते हैं। सिंथेटिक के मेन एडवांटेजेस मैं आपको बता देता हूँ। सिंथेटिक के जो मेन एडवांटेजेस हैं उसमें आपको फास्टर सर्कुलेशन मिलेगी, आपके जो मूविंग पार्ट्स है बहुत जल्दी लुब्रिकेट हो जाएंगे, अच्छी फ्लोएबिलिटी मिलेगी आपको। डिपॉजिट्स जो अंदर डिपॉजिट हो जाते हैं, जैसे हाइड्रोकार्बन्स हैं या कोई सल्फ़र डिपॉजिट्स हैं, या अंदर जो आयरन के जो छोटे छोटे पीस रहते हैं उनकी इम्प्योरिटीज़ है, वो इसको बहुत अच्छे से टैकल करता है जो सिंथेटिक ऑयल है। अच्छी एफिशिएंसी देगा, लोअर ऑयल कंजप्शन देगा, आपको गुड रेजिस्टेंस मिलेगी। जो भी रस्ट है उसके अंदर ऑक्सीडेशन से आपके इंजन को बचाए रखेगा। इंजन की इमिशंस जो है वो लेस हो जाएंगी। अब मैं आता हूँ इसके कुछ डिसएडवांटेजेस पे। डिसएडवांटेज ये है कि सिंथेटिक ऑयल जो है वो हमें लगभग 6 से 7 हज़ार किलोमीटर के बाद चेंज करना पड़ता है, जिससे कि ये होता है कि हमारा इंजन जो है एक बार चलता रहता है, उसमें इम्प्योरिटीज़ जो इकट्ठी होती रहती हैं। अगर हम अपने इंजन ऑयल को फ्लश नहीं करते हैं तो जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो अंदर ही अंदर चलती रहती हैं, और जिसके कारण कि वेयर एंड टीयर हमारे इंजन की जो है वो बढ़ जाती है। दूसरी तरफ अगर मैं आपसे बात करूं सेमी सिंथेटिक या मिनरल ऑयल की, तो उनमें ये होता है कि 3000 किलोमीटर या 4000 किलोमीटर के बाद हम अपने इंजन को एक बार फ्लश आउट कर लेते हैं, जिससे कि इम्प्योरिटीज़ जो हैं जो इन द फॉर्म ऑफ गैसेस, इन द फॉर्म ऑफ सॉलिड वेस्ट जो अंदर इकट्ठे हो जाते हैं वो बाहर निकल जाते हैं। और एक बार हमारा जो फ्यूल फिल्टर भी है वो भी, एक बार हमारा जो ऑयल फिल्टर भी है हम उसको भी चेंज कर लेते हैं।
इसकी एक और डिसएडवांटेज मैंने अपने सब्सक्राइबर से सुनी है कि जब वो सिंथेटिक ऑयल अपने बाइक्स में यूज़ करते हैं तो लीकेज की प्रॉब्लम बहुत आती है। ये तो ऑब्वियसली बात है फ्रेंड्स, अगर किसी चीज़ की फ्लोएबिलिटी ज़्यादा होगी तो उसके जहाँ से भी जगह मिलेगी वहाँ से वो निकल जाएगा। हमारा जो इंजन है वो मिनरल ऑयल के हिसाब से उन्होंने डिज़ाइन किया है। अगर आप सिंथेटिक ऑयल यूज़ करना चाहते हैं तो आप प्लीज़ ध्यान रखें कि आपके इंजन में से कोई भी लीकेज ना हो, क्योंकि जाहिर सी बात है थिन है, उसकी फ्लोएबिलिटी ज़्यादा है, तो उसको अगर थोड़ी सी भी जगह मिली कहीं से भी तो वो लीक हो जाएगा। तो ये थी कुछ बातें इंजन ऑयल को लेकर जो मैं आपको बताना चाहता था। मार्केट में बहुत सारे मिथ चल रहे हैं फ्रेंड्स, किसी भी वीडियो पर यकीन करने से पहले आप प्लीज़ उसकी तह तक जाइए कि उसका मतलब क्या है या क्या नहीं है। आज़ादी तो हमें अंग्रेज़ों से तो मिल गई है, मगर गलत इन्फॉर्मेशन से हमें आज़ादी पता नहीं कब मिलेगी। उसके लिए आपको जागरूक रहना पड़ेगा। आपको जो भी अगर कोई कुछ बता रहा है तो आप डोंट टेक इट एज ए ग्रांटेड, मतलब आप ये मत समझिए कि वो जो भी बोल रहा है वो ठीक ही रहेगा। इवन मैं कह रहा हूँ कि आप मेरी वीडियो देखने के बाद आप प्लीज़ इन चीज़ों के ऊपर गूगल कर लीजिए, इन चीज़ों को नेट पर सर्च कर लीजिए। आपको कहीं भी कोई डिस्क्रिपेंसी मिलती है इन चीज़ों में तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, क्योंकि ये चीज़ें तो मेरा पैशन है। मैं शुरू से इनको पढ़ता आया हूँ, इनको महसूस करता आया हूँ, क्योंकि शुरू से ही मेरा इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है और जितनी भी नॉलेज है मैं आपको देने की कोशिश करता रहता हूँ। और मेरी आपसे एक बहुत बहुत बड़ी गुजारिश है कि प्लीज़ ऐसी वीडियोस को बढ़ावा मत दीजिए जो कि गलत इन्फॉर्मेशन को बढ़ावा दे रही हैं। यही थी आज की वीडियो जिसमें मैं आपको कुछ बताना चाहता था इंजन ऑयल्स के बारे में। तो अगली वीडियो मैं जल्द ही रिलीज़ कर रहा हूँ जिसमें मैं बताऊँगा कि इंजन ऑयल कैसे हम रिप्लेस करते हैं अपने रॉयल एनफील्ड में। तो वो वीडियो देखने के लिए आप ट्यून अप रहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइए। कोई भी सवाल या सुझाव मेरे लायक हो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं और मेरे फेसबुक पेज पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, जिसका कि लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इट्स टाइम टू ट्यून ऑफ फ्रेंड्स। मैं फिर हाजिर हूँगा अपनी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।